जी भाई अब्दुल वहीद मिरानी साहब, अपने मोबाइल का टच कैमरा एलसीडी चेक करें। यहाँ से पार्सल लगने जा रहा है आपका, आप परेशान ना हो, 1-2 दिन में प्रोसेस हो जाता है हमारा। ये टच आपको चेक करा दिया, कैमरा आप इसका चेक करें, ये देखें, ये इसका कैमरा, ठीक है, और ये इसका फ्रंट कैमरा है, ये चेक करें, ये देखें। ओके सर, डन हो गया। ये देखें, ये आपका एड्रेस बना हुआ है, ये देखें, ये रहा, ठीक है, ओके।